नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू प्रिपरेशन गुरुजी यूट्यूब चैनल। प्रिपरेशन गुरुजी यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी लेवल 1 पोस्ट की वैकेंसी जो है वो आ चुकी है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप लोगों ने प्रिपरेशन गुरुजी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें। आपके नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है दोस्तों, आप उसे क्लिक करें और बेल आइकन को जरूर से जरूर ऑन करें, जिससे आने वाली हमारी हर एक गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब की वीडियो जो है वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए हम अपनी वीडियो को चलते हैं दोस्तों। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन जो है वो 12/3/2019 से स्टार्ट हो चुका है। इसका लास्ट डेट जो है वो 12/4/2019 है और ऑनलाइन फी पेमेंट जो है वो उसका 23/4/2019 तक होगा। ऑफलाइन फी पेमेंट का लास्ट डेट जो है वो 18/4/2019। इसका पेमेंट जो है आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं और ऑफलाइन भी कर सकते हैं चालान के माध्यम से। फाइनल सबमिट जो है आपको 26/4/2019 तक कर देना है। CBT 1 जो है वो सितंबर या अक्टूबर में होगा दोस्तों। यहाँ पे मंथ दिया गया है दोस्तों, डेट नहीं दिया गया है। सितंबर या अक्टूबर में होगा 2019 में CBT, यानी कि CBT 1। एप्लीकेशन फ़ी के बारे में बात की जाए दोस्तों, तो यहाँ पे जनरल और ओबीसी को 500 रुपीज़ चार्ज पे करने हैं। वहीं SC ST और फिजिकल चैलेंजेस को 250 रुपीज़ चार्ज पे करने हैं और ऑल कैटेगरी फीमेल को 250 रुपीज़ चार्ज पे करने हैं। और आप पेमेंट क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों, CBT 1 में बैठने के बाद यदि आप 500 रुपये चार्ज पे करते हैं तो जिसमें से आपका 400 जो है वो रिफंड हो जाएगा जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। और SC ST और फिजिकल चैलेंजेस के लिए और जितनी भी फीमेल हैं दोस्तों उनके लिए यदि आप 250 रुपये चार्ज पे करते हैं तो टोटल फी जो है वो रिफंड हो जाएगा। लेकिन आपको CBT 1 में बैठना होगा दोस्तों। CBT 1 एग्ज़ाम देने जाना होगा तभी आपका पैसा रिफंड होगा। यदि आप एग्ज़ाम देने नहीं जाते हैं तो आपका पैसा जो है रिफंड नहीं होगा। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं RCC 01 2019 लेवल 1 ग्रुप डी पोस्ट। यहाँ पे जनरल की वैकेंसी देख सकते हैं, ओबीसी की वैकेंसी देख सकते हैं। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट वो है दोस्तों, आप इसके बारे में समझेंगे। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट वो हैं जो जनरल कैंडिडेट हैं और जिनका इनकम जो है वो 8 लाख से नीचे है। ईयरली इनकम जो है वो 8 लाख से नीचे है तो अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जो है बनवा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो है आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं ईडब्ल्यूएस में। SC कैंडिडेट के लिए इतनी सीट है, ST के लिए इतना सीट है दोस्तों। टोटल सीट जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं। एज लिमिट जो है वो 18 से 33 साल है, 1/7/2019। और एलिजिबिलिटी की बात करें दोस्तों, तो क्लास 10 हाई स्कूल पास, यानी क्लास 10 जो है वो आप पास होने चाहिए कोई भी रिकग्नाइज्ड बोर्ड इन इंडिया और ITI सर्टिफिकेट इन SCVT और NCVT। या तो SCVT का या तो NCVT का आपके पास ITI सर्टिफिकेट जो है वो होना चाहिए। तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख लेंगे दोस्तों कि इस जोन में कितना सीट है। वीडियो को पॉज करके आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल की कितना सीट है, ओबीसी की कितना सीट है, ईडब्ल्यूएस की कितने सीट है, SC की कितनी सीट है, ST की कितनी सीट है, टोटल कितने के सीट है दोस्तों, किस किस जोन में कितनी सीट है दोस्तों। आप इस वीडियो को पॉज करके देख लें, यहाँ भी है। आप इसको अच्छे तरीके से देख लें। देखने के बाद आप एक बार इंस्ट्रक्शन जो है वो जरूर से जरूर डाउनलोड करके पढ़ ले दोस्तों। नोटिफिकेशन जो है वो जरूर से जरूर डाउनलोड करके पढ़ ले दोस्तों, क्योंकि यदि फॉर्म में किसी भी तरह की गलती हो जाती है दोस्तों तो फिर आपको चार्ज पे करना होगा उसको सुधारने के लिए। तो आप इंस्ट्रक्शन जो है एक बार जरूर देख ले दोस्तों नोटिफिकेशन को। मैं डायरेक्ट अप्लाई ऑनलाइन पे आता हूँ। ऑनलाइन का लिंक जो डिस्क्रिप्शन नीचे नीचे दिया गया है, आप वहाँ से भी आप डायरेक्टली ऑनलाइन कर सकते हैं। तो आप वहाँ पे ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे दोस्तों, उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे आएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे चूज़ करनी है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको क्या क्या चूज़ करना है। कम्युनिटी, आपको जो भी कम्युनिटी है यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। ईडब्ल्यूएस में है, अनरिजर्व में है, ठीक है, SC कैंडिडेट है, जो भी है आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। एक्स सर्विसमैन है या नहीं तो आप चूज कर लेंगे यहाँ पे।
कोर्स कंप्लीट एक्ट अप्रेंटिसशिप तो किए हैं तो यस करेंगे, नहीं किए तो नहीं करेंगे। पीडब्ल्यूडी है या नहीं आपको चूज कर लेना है। यदि पीडब्ल्यूडी करेंगे तो यहाँ पे सर्टिफिकेट मांगेगा दोस्तों। यहाँ पे पीडब्ल्यूडी जो है हो सकता है आपको लास्ट में जब डॉक्यूमेंट अपलोड होता है वहाँ पे सर्टिफिकेट को अपलोड करना हो। तो आप जो भी पीडब्ल्यूडी है आप यहाँ पे देख लेंगे, यदि नहीं है तो इसको नो करके यहाँ पे क्लिक करके आप अप्लाई कर देंगे। अप्लाई सेक्शन में जाने के बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप जो भी जोन चेंज करेंगे, जो भी जोन चूज करेंगे वो चेंज नहीं होगा। आपका यदि कोई भी डॉक्यूमेंट में गलत होता है, नाम, फादर नेम, सिग्नेचर, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, तो वो आप चेंज कर सकते हैं। जोन जो है वो चेंज नहीं होगा। आप इस बात को ध्यान रखेंगे, जोन आप जो भी चेंज डालेंगे वो सोच समझ के डालिएगा। कितनी जोन में कितनी सीटें हैं आप डाउनलोड करके नोटिफिकेशन जो वो देख ले, उसके बाद ही इस फॉर्म को अप्लाई करें। क्योंकि जोन चेंज नहीं होगा दोस्तों, आप कितना भी फी पे करेंगे लेकिन जोन जो है वो चेंज नहीं होगा। तो इसलिए आप इसको अच्छे तरीके से देख लें, नोटिफिकेशन को पढ़ लें, तभी इस फॉर्म को डालें। तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं मुंबई, हाजीपुर, भुवनेश्वर, कोलकाता, इलाहाबाद, गोरखपुर, गुवाहाटी, न्यू दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, जबलपुर, बिलासपुर, सिकंदराबाद, हुबली, चेन्नई और जयपुर। तो आप जो भी जोन चूज करना चाहते हैं उसको चूज कर लें और यहाँ पे कंफर्म कर दें। यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों, मॉडिफिकेशन में जोन जो है वो चेंज नहीं होगा दोस्तों, और मॉडिफिकेशन जो है वो चार्जेबल होगा। आप इसको पढ़ लें, इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद सबमिट कर दें। सर्वर जो है वो थोड़ा स्लो है दोस्तों। आप जो भी जोन चूज किए थे, आपका जोन जो है यहाँ पे आ चुका है। आप अपना नाम, जो भी आपका नाम है यहाँ पे इंटर करेंगे, फिर उसी नाम को री इंटर करेंगे। डेट ऑफ बर्थ यानी कि जो भी जो है यहाँ पे आपका जनरल इंस्ट्रक्शन है दोस्तों, आपको जनरल इंस्ट्रक्शन को सबमिट करना है। ओके दोस्तों, जनरल इंस्ट्रक्शन को सबमिट करने के बाद आपको अपना एड्रेस जो है वो कंफर्म कराना है। ओटीपी जाएगा आपके रजिस्टर्ड मेल नंबर, मेल आईडी पे और ईमेल मोबाइल नंबर पे। ओटीपी जाने के बाद आप वहाँ से लॉगिन करेंगे। लॉगिन के सेक्शन में जा कर के यहाँ पे लॉगिन का सेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं, होम और लॉगिन। तो आप वहाँ से आपके मेल आईडी पे और मोबाइल नंबर पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो भेज दिया जाएगा, आप वहाँ से लॉगिन करके फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं। तो फॉर्म जितना खुला दोस्तों मैंने आपको बता दिया। मुझे फॉर्म अप्लाई नहीं करनी है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ दोस्तों कि ये फॉर्म जो है कैसे अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होता है फॉर्म को अप्लाई करने में तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। धन्यवाद।